15 तारिख हूँ महाप्रभुंकर भौरी तिथि। भौरी तिथि रे दुई दुईटी चक अख संजोग करार विधि विधान रही है। जमती आम कहीपर श्री जगन्नाथंकर दुईटी चक सहित अख संजोग करा एवं देवी सुभद्रांकर देवदलन रथर मध्य दुईटी चक सहित अख संजोग करा एवं ता सहित श्री बलभद्रंकर तालध्वजर मध्य दुईटी चक सहित अख संजोग करा से अख संजोगर कार्य द्रुत गति चली। आप देखुं जो चर्चिका ठाकुराणी ठीक सम्मुख भागरे जो सिंगड़ा बाड़िया कार्य करा जाउची। समस्त भोई सेवायत माने तुम्ब दिए अर को संजोग करुँच। गोटे गोटे तुम्बरे 32टी बिंध रही है एवं 32टी 16टी अर रही है। तेणु ए अर गुड़िक बाड़िया कार्य करा जाउची। तुम्बर बिंधरे अर को संजोग करा जाउची। अर को संजोग करा परे तापरे पही संजोग हेले चक निर्माण कार्य शेष हो। तेणु ए कार्य बेस गुरुत्वपूर्ण जेहेतु अर संजोग हैला परे पही सहित बिलेई बाड़िया कार्य करा जाय थाए जहाँकि रथ खड़ारे करा जाय थाए। आपण देखुचंती एक्सक्लूसिव दृश्य जोटा कि आज सिंगड़ा बाड़िया कार्य करा जाउची एवं भोई सेवायत माने एई सेवा करूचंती एवं पाखापाखि जो 42टी चक रही पूरा 42टी चक किभली भाबे शेष करा जिवो। कारण जो भौरी तिथि रही भौरी तिथि रे दुई दुईटी चक अख संजोग परे परे शीतल षष्ठी तिथि रे 42 गोटी चक निर्माण शेष करा जिवो एवं 42 गोटी चक निर्माण शेष होगा परे एइठी ही पंचु पांडवंकर पंक्ति नीति करा जाय थाए। तेणु 42 चक किभली भाबे सरिबो ता उपरे बेस गुरुत्व दिया जाउची। अन्यपटे रूपकार सेवायत मने मध्य किभली भाबे सिंह विराल कार्य खोदेई करचंती। तेणु से सबु कार्य चली। कमार सेवायत माने मध्य जो जो चक निर्माण करा जिवो तार गला पंधारी ए सब गुड़िक निर्माण करुचंती एवं निर्माण करा जिबा परे एगुड़िक बाड़िया हेले चक पूरा पूरी निर्माण शेष हो। तेणु आमे कहि परिबा जे द्रुत गति रे निर्माण कार्य चली रथ खड़ारे एवं विश्वकर्मा महारणा भोई सेवायत रूपकार सेवायत एवं तांको सहित कमार सेवायत माने समस्ते लगी पड़िचंती युद्धकालीन भित्तिरे विधि मुताबक सारिबे। कारण नेत्रोत्सव पूर्व संपूर्ण कार्य शेष होबो। जो अनिश्चितता लगी तेणु केंद्र सरकार अनुमति परे राज्य सरकार ग्रीन सिग्नाल देले एवं रथ निर्माण कार्य आरंभ होला। किंतु प्रथमे गोटे संकोच रही जे किभली भाबे विधि मुताबक कार्य सरिबो। जेहेतु नृसिंह चतुर्दशी तिथि सरी जाइतिला तेणु ता परवर्ती समय भौरी तिथि रही। भौरी तिथि रे किभली भाबे चक अख संजोग करा जिवो ता उपर अनिश्चितता लागि रहितला। किंतु गत काली ठारू आमे देखिया पाउछु जो भली भाबे द्रुत गति रे काम चलीछि। तेणु आउ मात्र 2 दिन भितरे चक निर्माण शेष हो अख निर्माण मध्य शेष हो साराणी। तेणु भौरी तिथि रे निश्चित दुई दुईटी चक अख संजोग संपन्न हब। तेणु आमे मध्य आशा करिबा संपूर्ण कार्य शेष हब।